हम जब भी कहीं बाहर खा रहे होते खाना, अगर हम कहीं शादी ब्याह में या कहीं किसी फंक्शन में या ग्रुप में खाना खाते और अचानक से अगर हमें डकार आ जाए तो हमें बड़ा अजीब सा लगता है, हमें शर्म आती है और लोग भी सोचते हैं कि कैसे। लेकिन डकार आना एक प्रक्रिया होती है, एक नेचुरल प्रक्रिया होता है। तो हमारी सीरीज की ऐसा क्यों होता में आज हम बताएंगे आपको कि डकार क्यों आती है। डकार आना एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे पेट में एकत्रित हवा बाहर आती है। खाना खाते समय हम कई बार मुंह खोलने से हवा हवा हमारे पेट के अंदर चली जाती है। भोजन नली में छाती और पेट के बीच एक दरवाजे के कारण समान एक रचना होती है जो भोज्य पदार्थों को निगलते समय खुल जाता है और भोजन के पेट में प्रवेश करने के बाद बंद हो जाता है। यही दरवाजा पाचक रसों को बाहर आने से रोकता है। इस क्रिया के बाद हमारे पेट में कुछ हवा एकत्रित हो जाती है। जब पेट में काफी गैस और हवा एकत्रित हो जाती है तो मस्तिष्क से इन गैसों को बाहर निकालने का संदेश आता है। इस संदेश के कारण पेट की मांसपेशियां सख्त हो जाती है जिससे यह दरवाजा पल भर के लिए खुलता है और डकार के रूप में हवा गले और मुंह से होती हुई बाहर निकलती है। जब हवा पेट से नली में आती है तो एक कंपन सा होता है जिसके कारण डकार जो है आवाज में पैदा होती है और डकार निकल जाती है। तो आप आगे आप कहीं भी खाए खाना कभी ग्रुप में तो आपको शर्म नहीं, आपको पता रहेगा कि डकार क्यों आती है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा और कुछ टॉपिक्स हमें और सजेस्ट करना। थैंक यू।